अस्सलामुअलैकुम फियो दोस्त लोग, आप लोग के लिए लेके आया वायरल शूट गन। ये अभी वायरल हुआ गया है, शूट गन है। इसके बारे में आप लोग को पता है। आपको अभी किला मारने का, हिलते मारने का ज़रूरत नहीं है। कोई चीज़ आपको लगाने का है तो ये लेके जाने का। ये शूट गन से आपको ये किला डाल के आप किधर भी कुछ भी फिटिंग कर सकता है। ये अभी अवेलेबल मिलेगा हमारा पास। ये पहला बहुत महंगा था, अभी सस्ता है। अभी वायरल गन सस्ता है। आओ